हेलो एवरीवन, वेलकम टू मेडिसिन वर्ल्ड। मेडिसिन वर्ल्ड में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं खांसी के लिए बेस्ट सिरप, कफ सिरप जेडेक्स के बारे में। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का टॉपिक शुरू करते हैं। सूखी खांसी में इस्तेमाल की जाने वाली डॉक्टर द्वारा रिकमेंडेड बेस्ट कफ सिरप में से एक जेडेक्स। यह दवा क्लोरोफेनिरामाइन मेलिट एंड डेक्स्ट्रोमेथोर्पन हाइड्रोब्रोमाइड का मिश्रण है। अब चलिए जानते हैं किन लक्षणों में इसका उपयोग करते हैं, जैसे कि गले में जलन, छींक और नाक बहने के कारण खांसी से राहत के लिए, सूखी खांसी जिसमें कफ या बलगम ना हो, इस सब में इसका इस्तेमाल हम करते हैं। और चलिए जान लेते हैं, हर दवाई का एक साइड इफ़ेक्ट्स होता है, तो इस दवा का भी कुछ साइड इफ़ेक्ट्स है जिसके बारे में हम जानेंगे। इसके सच्चा साइड इफ़ेक्ट्स है हल्की सी नींद आना। कफ सिरप लेने के बाद हमें हल्की नींद आ सकती है और कभी कभार कुछ केसों में हल्की सी चक्कर भी आ सकता है। अब जान लेते हैं इसके डोज के बारे में। इसका सेवन अडल्ट के लिए 10 ml दिन में 2 टाइम हम ले सकते हैं, या अपने डॉक्टर के सुझाव के अनुसार निर्धारित अनुपात के हिसाब से ही इसे लें। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो हमें कमेंट बॉक्स में सवाल कर सकते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल मेडिसिन वर्ल्ड को सब्सक्राइब अवश्य करें, ताकि हम बाकी और भी जानकारी आपके लिए दे सकें। और थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। थैंक यू।